वेलकम टू जालिम ट्यूटोरियल्स। बहुत सारे स्टूडेंट्स की क्वेरीज़ हैं कि JKSSB जूनियर असिस्टेंट की जो पोस्ट है उसका अभी क्या होने वाला है। लाइक उसका टाइपिंग टेस्ट होगा पहले कि OMR टेस्ट होगा, बट उसका क्या होने वाला है। और क्योंकि अभी कैट का जो ऑर्डर आया है, जिन्होंने पैटिशनर्स ने पैटिशन किया था, तो उनको बोर्ड को डायरेक्ट किया था उन्होंने, कैट ने, कि पहले आप टाइपिंग टेस्ट कराइए। और इस वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स में कन्फ्यूजन क्रिएट हो गया है कि अब क्या होगा, क्योंकि बोर्ड ऑलरेडी हैड नोटिफाइड दैट OMR टेस्ट विल बी कंडक्टेड फर्स्ट। सो ये बात अभी तक स्टैंड पे ही है कि OMR टेस्ट ही होगा पहले, कोई टाइपिंग टेस्ट नहीं होने वाला है, क्योंकि बोर्ड की तरफ से अभी तक कोई ऐसा नोट्स नहीं आया है। उनका तो यही स्टैंड है अभी तक, क्योंकि अभी वही नोट्स उनकी इशू हुई है कि OMR टेस्ट लिया जाएगा पहले जूनियर असिस्टेंट एग्ज़ाम्स के लिए। सो आई विश यू ऑल द बेस्ट कि आप प्रिपेयर रहिए, अपने सिलेबस को कवर कीजिए, मॉक टेस्ट दीजिए, और अभी आप OMR की पूरी तैयारी रखिए, क्योंकि वही होने वाला है पहले। क्योंकि बोर्ड की तरफ से कोई भी टाइपिंग टेस्ट के लिए नोट्स नहीं आए हैं। सो बोर्ड विल कंडक्ट OMR टेस्ट फर्स्ट, उसके बाद टाइपिंग टेस्ट होगा। और जो कल मीटिंग हुई है द पैटिशनर्स एडवोकेट एंड द लीगल एडवाइज़र ऑफ JKSSB बोर्ड, उसमें भी यही है कि OMR टेस्ट पे ही जोर दिया जा रहा है कि OMR टेस्ट पहले होगा। सो बी प्रिपेयर्ड, अपना सिलेबस कवर कीजिए, इसमें मत पड़िए कि टाइपिंग टेस्ट पहले होगा। पहले OMR टेस्ट होगा और उसके लिए आप प्रिपेयर रहिए, और उसी के लिए आप अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिए अभी, क्योंकि पहले OMR टेस्ट होगा, उसके बाद टाइपिंग टेस्ट होगा। जिनका OMR क्वालिफाई होगा उसके बाद टाइपिंग टेस्ट होगा। ऑल द बेस्ट टू ऑल।